हेलो फ्रेंड्स नमस्कार मुझे आप शशिधर माझी माझी भी यूट्यूब चैनल फिर थे आप नया वीडियो तो स्वागत करुचे। फ्रेंड्स बहुत भाई कहते आमको ट्रैक्टर देखाओ तो आपण लगे आम आज आसी राजा खरियार महिंद्रा ट्रैक्टर शोरूम। तो बहुत बढ़िया कंडीशन गाड़ी मैंने अच्छे एक्चुअली ट्रैक्टर सेकेंड हैंड ट्रैक्टर रखबार संगे संगे से तो प्राप्त एक्चुअली नुआ ट्रैक्टर शोरूम तो से चाहते एक्सचेंज करा ट्रैक्टर मैंने रखुछन। तो बहुत बढ़िया रेट मैंने रखिछन, फाइनान्स भी अवेलेबल होचे। तो आम वीडियो कंटिन्यू रहे आज देखा आज एडिट करके अपलोड करूँ तो ठीक कथा नहीं काली ही पारे। तो आम वीडियो कंटिन्यू रहे बोली मोर विश्वास। तो रोचे नमस्कार।